الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آج ہم انشاءاللہ فطرانے کے موضوع پر بات کریں گے جس کو صدقہ فطر، فطرانہ، زکاة الفطر بھی کہا جاتا ہے. یہ وہ زکاة ہے جو رمضان کے روزے ختم ہونے کی وجہ سے واجب ہوتی ہے. اس کو زکاة الرؤوس، سر کی زکاة، زکاة الرقاب، گردن کی رقاب، گردن کی زکاة اور زکاة الابدان، جسم کی زکاة کا نام دیا جاتا ہے، یعنی یہ بھی نام اس کے رکھے گئے ہیں. لیکن عمومی طور پر اس پر صدقۃ الفطر یا زکاۃ الفطر کا نام بولا جاتا ہے. جب صدقہ کا لفظ استعمال ہوتا ہے تو صدقے کا لفظ بھی زکاۃ کے لیے آتا ہے جو مسلمان پر واجب ہوتی ہے، جیسا کہ سورۃ التوبہ میں انما الصدقات للفقراء والی آیت میں آتا ہے، جبکہ وہاں صدقات سے مراد زکاۃ ہے. اس کو زکاۃ الفطر کہا جاتا ہے، یعنی فطرہ کا مطلب ہوتا ہے پیدا ہونا، فطرت پر پیدا ہونا. گویا یہ انسان کی جان کی زکاۃ ہے، نفس کو پاک اور صاف کرنے کے لیے ہے. زکاۃ کا لغوی معنی بھی طہارت اور کسی چیز کا فروغ پانا اور برکت کے لیے استعمال ہوتا ہے. فطرہ یہ اس کا مادہ ہے، اس کا معنی ہے کسی چیز کا کھولنا اور اس کو نمایاں کرنا. اور شرعی اصطلاح میں، یعنی دین کی اصطلاح میں، زکاۃ الفطر کا معنی ہے یا تعریف یہ ہے کہ یہ وہ صدقہ ہے جو رمضان کے روزوں کے ختم ہونے پر ہر مسلمان پر واجب ہو جاتا ہے تاکہ وہ اسے پاک کر سکے. سبحان اللہ، سارا مہینہ روزہ رکھنے کے بعد بھی مزید پاکیزگی کی ضرورت ہے. پہلے جسمانی طور پر انسان روزہ رکھ کے پاکیزگی حاصل کرتا ہے، تزکیہ اور تقویٰ حاصل کرتا ہے، اور پھر آخر میں مال خرچ کر کے تزکیہ حاصل کرتا ہے. کیونکہ ہو سکتا ہے کہ ایک مسلمان روزے دار پر جو کام کرنے واجب ہوتے ہیں ان میں سے کہیں کوئی مخالفت نہ سرزد ہو گئی ہو، تو یہ دراصل اس کا کفارہ ہے. اور روزے رکھنے سے انسان ایک فریضہ ادا کرتا ہے، اور روزے ختم ہونے کے بعد شوال کے مہینے کے شروع ہونے پر،
ये दूसरा फरीजा है जो अदा किया जाता है। हाफिज इब्ने हजर कहते हैं कि इस सदका को फितर की तरफ इसलिए मुजाफ किया गया है क्योंकि ये रमजान के रोजे खत्म होते ही वाजिब हो जाता है, यानी फतरा का मतलब है खोलना। चूंकि रमजान के बाद रोजा नहीं रखा जाता इसलिए इसका नाम सदकतुल फितर रखा गया, यानी रोजे खोलने का सदका। ज़कातुल फितर या सदका फितर जो है या फितराना जो है हिजरत के दूसरे साल वाजिब हुआ, इसी साल ज़कात फर्ज हुई, ये उसी साल हुआ जिस साल रमजान के रोजे फर्ज हुए, ज़कात नहीं रमजान के रोजे जिस साल फर्ज हुए। ये सदका हर छोटे बड़े मर्द औरत आजाद गुलाम हर मुसलमान पर वाजिब है। इसकी अहमियत के बारे में सुनन अबी दाऊद में एक रिवायत आती है, इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, वो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदका फितर को फर्ज करार दिया ताकि रोजादार के लिए लग्व और बेहुदा अकवाल और अफाल से पाकीजगी हो जाए और मिस्कीनों को खाना मिल जाए। चुनाचे जिसने इसे नमाज ईद से पहले पहले अदा किया तो ये ऐसी जकात है जो कबूल कर ली गई, और जिसने इसे नमाज के बाद अदा किया तो ये आम सदकात में से एक सदका है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो फरमान है कि जकात अल फितरी तुहरतन तुहरतन, यानी फरज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जकात अल फितरी तुहरतन लिस्साइमी मिन अल लघवी व रफसी व तुमतन लिल मसाकीन मन अद्दाहा क़ब्ल सलाती फहिय ज़कातुन मक़बूलतुन व मन अद्दाहा बाद सलाती फहिय सदक़तुन मिन सदक़ात। तो आपके फरमान में तोहरा का लफ्ज आया है, यानी तोहरा का लफ्ज तहारत से है, यानी ये उस शख्स के नफ्स को पाक करने के लिए है जो रमजान के रोजे रखता है। और रफस का माना फहश कलामी है, और तोमा का लफ्ज भी हदीस में आ रहा है, इससे मुराद वो खाना है जो खाया जाता है। और मन अद्दाहा क़ब्ल सलात से पता ये चल रहा है कि नमाज ईद से पहले अदा करना चाहिए। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान में फहिया ज़कातुन मक़बूलतुन, इसमें ज़कात से मुराद सदक़तुल फितर है, और वरना सदक़तुन मिन सदक़ात, ये आम सदक़े की तरह एक सदका शुमार होगा अगर नमाज के बाद अदा किया गया। सदका फितर की मशरूयत की बहुत सी हिकमतें हैं और बहुत सी इसमें फायदे हैं। सबसे बड़ा फायदा तो जैसे इस हदीस में आया है कि ये रोजेदार के लिए उसकी लग्व और फहश बातों से तहारत कर देता है, रोजे की कमी कोताही पूरी करने का सबब है। वकी बिन जर्राह कहते हैं कि ज़कातुल फितर की रमजान के महीने के लिए वही हैसियत है जो नमाज में सजदे सहव की है। ये सदका रोजे की कमी को इसी तरह पूरा कर देता है जैसे सजदा सहव नमाज की कमी को पूरा कर देता है। और दूसरा ये कि गरीब के लिए ईद के दिन खुशी का सबब है ताकि, और ये मसाकीन का खाना है ताकि वो ईद के दिन इस सदके की वजह से लोगों से मांगने से बेनियाज हो जाए और ईद की खुशियों में मालदारों के साथ शरीक हो जाए। और इसी तरह यह है कि जिस्म की ज़कात का भी जरिया है, और अल्लाह ताला ने सालों में से एक साल तक इस जिस्म को यानी हमारे जिस्म को बाकी रखा पिछले रमजान से लेके अब तक, और हम पर एक एहसान फरमाया, इसलिए हम उसका शुक्र अदा करते हैं ये सदका अदा करके। इसीलिए ये छोटे बच्चे पर भी, मजनून पर भी, जिन पर रोजा वाजिब है नहीं है, सबके लिए, जिसके जिम्मे कोई कर्ज की अदायगी हो तो कर्ज की अदायगी से पहले सदकातुल फितर अदा करना वाजिब है। यानी इससे इसकी अहमियत का अंदाजा होता है कि ये लाजमी तौर पर अदा करना चाहिए। ये अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा करने के लिए है जो अल्लाह ताला ने रोजेदार को रोजा रखने की वजह से अदा की हैं, जैसा कि कुर्बानी के जानवर को पेश करने की हिकमतों में से एक हिकमत यह है कि ये कुर्बानी अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करने के लिए कुर्ब की जाती है कि अल्लाह ने बैतुल्लाह का हज करने की तौफीक अता फरमाई। तो इख्तिताम पर रिचुअल्स के कुर्बानी की जाती है, माली सदका किया जाता है। इसी तरह रमजान के रोजे रखने के बाद, एक फरीजा अदा करने के बाद आखिर में एक माली सदका अदा किया जाता है, और मुअय्यन वक्त पर, इसका एक लिमिटेड टाइम है जिसके अंदर इसको अदा करने से ही ये सवाब और अजर अजीमा हासिल होता है।
सदका फितर की शरायत जो है उनमें से सबसे पहला ये है कि मुसलमान होना जरूरी है। अगर किसी के घर में कोई ऐसा मेड वगैरह काम करती है जो मुस्लिम नहीं है तो उसकी तरफ से सदका फितर अदा करना जरूरी नहीं। अब्दुल्ला बिन उमर से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमजान में मुसलमानों में से हर इंसान पर, आजाद हो या गुलाम हो, मर्द हो या औरत हो, छोटा हो या बड़ा हो, खजूरों का एक सा या जौ का एक सा सदका फितर मुकरर किया। यानी इसका मकसद यह है कि मुसलमान इतनी मिकदार में अनाज या गल्ले का मालिक हो जो गजा उसके लिए काफी हो और उसके अहलो अयाल के लिए काफी हो, और उसके पास ईद के दिन और रात की खुराक से ज्यादा मिकदार में खुराक हो और उसके साथ उसकी असल जरूरियात भी पूरी हो रही हो। यानी अगर किसी के पास उस दिन का खाना है और उससे एक्स्ट्रा है तो उसको भी ये ज़कात अदा करनी होगी। यानी गरीबों पर भी है ये सदका। इब्ने उमर कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों पर रमजान का सदका फितराना मुकरर किया। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकरर किया, कुरान मजीद में इसका जिक्र नहीं आता। और एक और अहम बात यह है कि इसमें नियत का होना बड़ा जरूरी है, क्योंकि आमाल का दारोमदार नियत पर है। अगर आप वैसे ही सदका दे रहे हैं तो वो सदका आम शुमार होगा, वो इस दायरे में नहीं होगा, और ये इस सदके को अदा करने का जो फरीजा है वो अदा नहीं होगा, और इस पर जो बेपनाह अजर है वो अजर हासिल नहीं होगा, वरना सदका तो हो ही जाएगा। और ये नियत जो है ये अदा करने से पहले होगी, ना कि अदा करने के बाद। और नियत को तब्दील करना इस मामले में और चेंज करना, कभी कुछ करना कभी कुछ करना, ये दुरुस्त नहीं है। और हदीस में आता है, सुनन तिर्मिजी की रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद उल फितर के दिन सुबह नमाज के लिए जाने से पहले सदका फितर निकालने का हुक्म देते थे, नमाज के लिए जाने से पहले। और यह है कि हर शख्स खुद भी अदा कर सकता है और घर का बड़ा जो है वो भी सब घर वालों की तरफ से, अपने बच्चों वगैरह की तरफ से अदा कर सकता है। यानी जिनका खर्च उसके जिम्मे है या जिनकी वो कफालत करता है वो उसको उन सब की तरफ से अदा करेगा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्न उमर कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोटे बड़े आजाद गुलाम की तरफ से और उन लोगों की तरफ से सदकतुल फितर अदा करने का हुक्म दिया जिनका खर्च तुम उठाते हो। यानी अगर आप किसी कोई आपकी जेरे कफालत है और उसका खर्चा आप करते हैं और आपके घर में रहता है तो उसका भी आप अदा करेंगे। उलमा ने इसके बहुत से फायदे बताए हैं और इसके अंदर बहुत से पॉइंट्स निकाले हैं। सलाह अल मुनज्जिद की किताब है जिसमें उन्होंने 50 नुक्ते इस सदकतुल फितर से निकाले हैं, उनका कुछ जिक्र करूंगी यहाँ पर। ये कुछ इल्मी फवायद और अकवाल वगैरह के खुलासे का मजमुआ है। सबसे पहली बात यह है कि ये एक इबादत है। सदका फितर को इबादत समझकर अदा करना चाहिए और इबादत से अल्लाह ताला का तकर्रुब हासिल होता है। तो ये तकर्रुब हासिल करने के अजीम आमाल में से है और इसका ताल्लुक रोजे के साथ है, रोजे से जुड़ा हुआ है। दूसरी बात यह, जैसे पहले भी हो चुकी, कि सदका फितर वाजबी सदका है, यानी इसमें आपकी ऑप्शन नहीं है, आपको देना ही देना है। और इसके वाजिब होने की दो वजूहात हैं। नंबर एक ये कि ये रोजेदार को लग्व और जिंसी बातों से पाक करने के लिए है, और दूसरा ये कि ये ईद उल फितर के दिन मसाकीन का खाना है। सदका फितर का मकसद क्या है? मकसद ये है कि मसाकीन और नादिर मोहताज फुकरा के लिए फराखी की जाए और उस दिन उनको मांगने और चक लोगों के मिन्नतें करने और उनके आगे हाथ फैलाने से बेनियाज किया जाए। सदका फितर जो है तज़किया नफ्स का जरिया है। यानी जिस तरह आता है ना कि अल्लाह ताला अल्लामा आती नफ्सी तकवाहा व ज़क्कीहा, तो तज़किया करने के लिए कुछ आमाल करना जरूरी होते हैं, जिनमें से एक अमल ये भी है। फिर यह कि यह हर मुसलमान पर फर्ज है, और फिर यह कि यह सदका उस पर भी फर्ज है जो खा रोजा ना भी रखे। रोजा ना रखने की वजह क्या है? इंतहाई बुढ़ापा हो या कोई मुस्तकिल बीमार हो या ऐसी बीमारी हो, या ये कि औरत हामिला हो या बच्चे को दूध पिला रही हो और उसके लिए रोजा रखना बच्चे के लिए नुकसानदेह हो और उसने रोजे नहीं रखे, तो वो भी ये सदका अदा करेंगे।
लेकिन हमल में जो बच्चा है, पेट का बच्चा जो है, उसका सदका ना ही अदा होगा जब तक वो दुनिया में आ नहीं जाता, पैदा नहीं हो जाता। लेकिन अगर कोई वैसे ही देना चाहे तो मुस्ताहब है, सदका ही है, निकल जाए, वाजिब नहीं है, लाजिम नहीं है, अगर देना चाहे तो और बात है। फिर यह कि सदका फितर रमजान के आखिरी दिन सूरज गुरूब होने पर वाजिब होता है, सूरज गुरूब होने पर वाजिब होता है, उससे पहले निकाल सकते हैं, लेकिन वजूब का टाइम जो है वो आखिरी रोजे के इख्तिताम पर है। मसलन जो सूरज के गुरूब होने से पहले शादी कर ले, या उसका बच्चा पैदा कर ले, यानी बच्चा पैदा हो जाए, या वो इस्लाम कबूल कर चुका हो, तो उस पर ये सदका फितर अदा करना लाजिम होगा। और अगर सूरज गुरूब होने के बाद ये अमाल किए हों तो उस सूरत में सदका फितर वाजिब नहीं होगा। यानी एक टेक्निकल सी बात है, मसलन एक बच्चा मगरिब से बाद पैदा हुआ है तो उस पर वाजिब नहीं, अगर मगरिब से पहले यानी रमजान के अंदर पैदा हुआ तो और बात है। इसी तरह अगर सूरज गुरूब होने से पहले कोई मुसलमान हो जाए, कलमा पढ़े, तो उस पर ये सदका आएगा, लेकिन अगर सूरज गुरूब होने के बाद उसने पढ़ा तो उस पर ये वाजिब नहीं, दे तो मुस्ताहब है, पसंदीदा है। इसी तरह जो शख्स वाजिब होने का वक्त पाने से पहले फौत हो जाए, मसलन मगरिब से पहले पहले किसी की जान निकल जाए, तो उस पर भी सदका फितर नहीं होगा। लेकिन अगर उसकी जान निकली है मगरिब की अजान के बाद या सूरज गुरूब होने के बाद, तो फिर उसके ऊपर यानी कर्ज होगा, उसको अदा करना होगा उसको दफनाने से पहले। फिर यह है कि सदका फितर के लिए माल का कोई निसाब मुकर्रर नहीं कि आप साहिब निसाब हो और जकात दूसरी देते हो जो, तो तभी आपके ऊपर ये लाजिम है, नहीं। हर वो आदमी जो अपनी खुराक यानी अपनी जाति और अपने कुंबे की परवरिश कर रहा हो और उसके पास उस दिन ईद के दिन या उस रात से जायद गल्ला मौजूद हो, तो उस पर सदका फितर वाजिब होगा। फिर हर इंसान अपने और अपने जेर कफालत लोगों का सदका फितर अदा करेगा, और अपनी बीवी की तरफ से भी, खा बीवी के पास माल हो भी, अपने बच्चों की तरफ से, अपनी मोहताज औलाद और मोहताज वालिदैन, यानी अगर वालिदैन उसके पास रहते हैं तो उनकी तरफ से भी, और अगर कोई बेटी जैसे तलाक के बाद या बेवा होकर वापस आ गई है तो उसकी तरफ से भी, ये घर के जिम्मेदार को ये सब कुछ। इसी तरह उस बेटी की तरफ से भी जिसकी अभी रुख्सती नहीं हुई और वो अभी इसी घर में रही है माँ बाप के, तो उनकी तरफ से भी वो सदका फितर अदा करेगा। औलाद अगर मालदार है तो उस पर उनकी तरफ से सदका फितर अदा करना लाजिम नहीं, यानी अगर बच्चे जो है वो खुद कमाते हैं, अपने घर वाले हैं, तो फिर बाप के ऊपर जिम्मेदारी नहीं है कि वो उन बच्चों की तरफ से अदा करे, वो अपना खुद करेंगे अपनी तरफ से, अपने फैमिलीज की तरफ से। लेकिन जो डिपेंडेंट औलाद है, घर में रह रही है, बाप के साथ रह रही है किसी भी वजह से, तो उनका वो अदा करेगा। फिर इसी तरह तलाक रजी की सूरत में शौहर का बीवी की तरफ से सदका फितर अदा करना जरूरी है, लेकिन अगर कोई बीवी तलाक बायना ले चुकी है या सरकशी दिखा के नाराज होकर घर से निकल चुकी है, तो उसका सदका फितर अदा नहीं करना होगा। इसी तरह बेटे के जिम्मा सौतेली माँ का सदका फितर अदा करना लाजिम नहीं, यानी अगर कोई बच्चा अपने मोहताज बाप की बीवी की तरफ से सदका अदा करना चाहे तो जरूरी नहीं, अगर करे तो एहसान है, क्योंकि बेटे के ऊपर बाप की बीवी का नान नफका लाजिम नहीं है, वाजिब नहीं है। अगर वो देता है तो ये बहुत बड़ा एहसान है, लेकिन अगर वो नहीं दे सकता या नहीं देता तो उस पर कोई गुनाह नहीं। इसी तरह औलाद अगरचे मालदार हो, लेकिन अगर वालिद उनकी तरफ से देना चाहे तो देने में हरज कोई नहीं है, ये सवाब का काम है, लेकिन उस पर वाजिब नहीं। देखिए यहाँ दो बातें हो रही हैं, कंफ्यूजन ना हो, एक है वाजिब लाजिम आप नहीं देना है, और एक ये है कि आपने आप देना चाहे तो दे दें, और अगर आप नहीं देना चाहते तो आपके ऊपर कोई पूछ नहीं है। तो औलाद अगर मालदार हो तो अपना खुद देगी, लेकिन अगर वालिद कह नहीं बच्चे मैं आपकी तरफ से भी दे रहा हूं, तो खुशी से दे दे, वो अदा हो जाएगा। फिर इंसान जिनके खर्च का जिम्मेदार नहीं, उनकी इजाजत से उनका सदका फितर दे सकता है, ठीक है ना, क्योंकि बाज़ोकत ऐसे रिश्तेदार घर पे होते हैं
या ऐसे लोग आपके घर रह रहे होते हैं, यानी बैक होम अगर आप देखें तो लोग बाज़ुकात अपने दूर पार के मोहताज रिश्तेदारों को अपने घर ले आते हैं, बाज़ुकात कोई दोस्त अहबाब ऐसे होते हैं जी, तो उन लोगों को फिर उनकी तरफ से भी, यानी जो टेक्निकली आपकी कफालत में नहीं है लाजमी तौर पर, लेकिन वैसे आप एहसान के दर्जे में उनको अपने साथ रखे हुए हैं तो उनको दे सकते हैं। इसी तरह मालिक के जिम्मा अपने मुसलमान खादिमों का सदका फितर अदा करना वाजिब नहीं। मसलन सर्वेंट साहब आपके घर में, तो आपको आपके लिए जरूरी नहीं कि आप अदा करें, लेकिन अगर आप अदा करेंगे तो आपकी तरफ से एहसान होगा। फिर यतीम का सदका फितर अदा करने का तरीका क्या है, यानी जो शख्स यतीम की रजाकाराना तौर पर परवरिश कर रहा है उसके लिए यतीम की तरफ से सदका फितर अदा करना वाजिब नहीं। अगर यतीम के पास माल है तो उस माल से सदका फितर अदा किया जाएगा, अगर उसके पास माल नहीं तो यतीम का सदका फितर उस शख्स पर अदा करना वाजिब है जो शरई तौर पर यतीम को खर्च देने का जिम्मेदार है। फिर सदका फितर की मिकदार क्या है, गल्ले का एक सा। अबू सईद खुदरी कहते हैं, हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद मुबारक में खुराक का एक सा बतौर सदका फितर देते थे। और सा की मिकदार क्या है, सा से मुराद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सा है, ये उस आदमी की हथेलियों के चार चुल्लू बनते हैं जिसकी जिस्मानी बनावट दरमियाने दर्जे की, छोटा बिल्कुल भी ना और बहुत बड़ा भी ना हो, चार चुल्लू बनते हैं। और तोल और वजन उस चीज के मुख्तलिफ होने की वजह से मुख्तलिफ है जिन चीजों से सा भर जाता है। अगर आपने तोल कर एक सा निकालना हो तो ये यकीन दहानी करना जरूरी है कि ये तोल उस सा के बराबर हो चुका है जिसके मुताबिक आप निकाल रहे हैं, और ये तकरीबन 3 किलो चावल बनते हैं। चुल्लू की बात है ना, तो हथेली एक चुल्लू जैसे होता है, दो मिला के नहीं, दो मिला के फिर दो हो जाएंगे। फिर इसी तरह यह है कि सदका फितर किसी भी खाने से निकाला जा सकता है जिसको लोग बतौर गिजा इस्तेमाल करते हैं, जैसे गंदम है, मक्की है, चावल है, लोबिया है, मसूर की दाल है, चने की दाल है, जो लोगों की गिजा और खुराक बनते हैं, जो आमतौर पर लोग खाते हैं। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाने के एक सा को फर्ज ठहराया है, और सहाबा कराम सदका फितर उस चीज का निकाला करते थे जिसको वो खुद बतौर गिजा इस्तेमाल करते थे। यानी हर इलाके के खाने पीने के अंदाज मुख्तलिफ हैं, मकसद चूंकि गरीबों को खिलाना है इसलिए वो उस चीज में से निकालते थे जिसको खुद इस्तेमाल किया करते थे, यानी बुनियादी गिजा जो बेसिक फूड होती है। इसीलिए आप चीनी का फितराना नहीं दे सकते, चीनी बदले में नहीं दे सकते, या इसी तरह चाय नहीं दे सकते, ये वो चीजें नहीं है कि जो एसेंशियल्स में है या बेसिक आपकी गिजा है, ये स्टेपल फूड है, वो नहीं है, बल्कि ये तो एक्स्ट्राज हैं। लेकिन डब्बों में पैक शुदा गजाई अजनास से भी सदका फितर अदा किया जा सकता है, यानी अगर आपने आप वजन देख लेते हैं उनका और चावल जो है वो पैकेट में है तो पैकेट भी दे सकते, जरूरी नहीं कि खोल के उसको खुला करके चुल्लू नाप नाप के आप दे, अंदाजे से आप डब्बों में पैक जो चीजें हैं उनमें से भी दे सकते हैं, जैसे बाजू के चने वगैरह पैक्ड होते हैं या टिन पैक होते हैं। तो बस शर्त यही है कि वो आम लोग खाते हों, जैसे लोबिया है, चने हैं, मक्की है, मटर है, फलियां हैं, ये चीजें भी सदका फितर में निकाली जा सकती हैं, लेकिन उसके लिए सही माप तोल के साथ उसको अदा करना चाहिए। फिर यह है कि सदका फितर एक साथ से ज्यादा भी दिया जा सकता है, यानी अगर कोई ज्यादा देना चाहे तो ज्यादा उसके लिए सदका शुमार होगा और उसका सवाब भी ज्यादा होगा। सदका फितर में खाने की जगह बहुत से उलमा कीमत अदा करने को भी जायज करार देते हैं, यानी कुछ उलमा का ख्याल है कि ये चूंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लफ्ज तोमा इस्तेमाल किया तो इसलिए सिर्फ खाना ही देना चाहिए, यानी राशन वगैरह निकालना चाहिए। लेकिन ये कि बहुत से उलमा ये कहते हैं कि उस जमाने में चूंकि करेंसी आम नहीं थी,
या तो बड़े सिक्के थे दिरहम और दीनार, तो इतनी छोटी चीज को नापने के लिए कोई सिक्का नहीं था कि उसकी कीमत बताई जाती कि इतनी कीमत अदा कर दी जाए। और आमतौर पर सदका जो था वो अजनास की शक्ल में निकाला जाता था, लेकिन आज सहूलत के लिए अगर नकदी की सूरत में भी दे दिया जाए तो कोई हर्ज नहीं। और अफजल तो यही है कि खाने की कोई चीज दी जाए, लेकिन अगर खाने की चीज नहीं दे सकते, नहीं पहुंचा सकते, तो आप पैसे भी दे सकते हैं। मसलन अब जिस तरह लोगों का रहने का लाइफस्टाइल है, तो और खुसूसन कोरोना की वजह से लोग घरों में बंद हैं, और मसाकीन लेने वाले भी और देने वाले भी, तो ऐसी सूरत में पैसे तो आप ही ट्रांसफर कर देते हैं किसी के लिए, या आप किसी भी जरिए से उसको दूसरे तक पहुंचा सकते हैं, यानी किसी भी वायर के जरिए। लेकिन फिजिकली फूड लेकर किसी के घर तक जाना या पहुंचाना, बाज़ लोग ऐसी जगहों पर रहते हैं एन बीच समुंदर के रहते हैं, बाज़ लोग शिप्स में काम कर रहे होते हैं, बाज़ लोग किसी दूर पार जजीरे में रह रहे होते हैं, वहाँ उनके पास कोई मिस्कीन वगैरह नहीं है, तो ऐसी सूरत में वो पैसे भी दे सकते हैं। आज भी आप देखें देहातों में ये चीज बहुत आम है कि लोग गल्ले को बतौर करेंसी इस्तेमाल करते हैं, यानी और यही सूरत अहद रिसालत में भी थी। और तोमा का लफ्ज़ अगरचे खुराक के लिए आता है, लेकिन तोमा का लफ्ज़ किसी और यानी कि दूसरे मानों में भी इस्तेमाल हुआ है। तो वैसे सदका फितर में कीमत ना देने की हिकमत क्या है, क्योंकि सदका फितर में रकम देने से ये हो खदशा हो सकता है कि कोई उससे यानी खाने पीने की बजाय किसी और काम में इस्तेमाल कर ले, यानी मुराद इससे ये कि जैसे कोई किसी बच्चे की फीस दे रहा है या पढ़ाई पर लगा रहा है, जैसे आम सदकात और माली ज़कात होती है, तो सदका फितर जो है इसको खाने पर ही इस्तेमाल होना चाहिए। इल्ला ये कि आप जब पैसा दे देते हैं तो फिर जो जिसको दिया है उसकी शदीद ज़रूरत पर भी डिपेंड करता है। सदका फितर को निकालने के दो औकात हैं, एक मुस्तहब वक्त है और एक जायज वक्त है। मुस्तहब वक्त तो ईद के दिन सुबह सवेरे निकालना है, क्योंकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि सदका फितर उस वक्त अदा करना है जिस वक्त लोग ईद के लिए निकले ना निकले हों, यानी कि निकलने से पहले देना, अब ईद के लिए नहीं निकले। इसीलिए ईद उल फितर को थोड़ा डिले करके पढ़ना मसनून है, ताकि लोग अपना अपना सदका फितर अदा कर सकें। और जहां तक जायज वक्त की बात है, तो वो रमजान से एक या दो दिन पहले निकाला जा सकता है, बहुत दिन पहले नहीं निकाल सकते, ठीक है। यानी फितराने को निकालने का अव्वल वक्त जो है वो 28वीं की रात है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा रमजान के एक या दो दिन पहले ही सदका फितर निकाला करते थे। और रमजान का महीना कभी 30 दिन का होता है, कभी 29 दिन का होता है। इब्न उमर से रिवायत है, वो कहते हैं लोग उन्हें ईद उल फितर से एक या दो दिन पहले सदका फितर दे देते थे, यानी जो सदका वसूल करने पर मुतय्यन होते थे, लेकिन दो दिन से पहले ना निकाला जाए, और अगर निकाल चुके हैं तो बेहतर है दोहरा लें, क्योंकि सहाबा की सुन्नत यही है। फिर इसी तरह सदका फितर में नायब मुकर्रर करने का जवाज भी है, ठीक है, कि मसलन आप अपना सदका किसी फलाही तंजीम को दे सकते हैं, किसी ऑर्गेनाइजेशन को दे सकते हैं, और वो आपके बिहाफ पर आगे डिस्ट्रीब्यूट करें, ये तरीका भी दुरुस्त है। यानी बाज़ोकत आप मिस्कीन को डायरेक्ट हाथ में देते हैं, और बाज़ोकत आप किसी ऑर्गेनाइजेशन को देते हैं ताकि वो आगे पहुंचा दे। और सिर्फ ये है कि ये उन्हीं को दें, उन्हीं तंजीमों को दें जिनके बारे में आपको यकीन है कि वो नमाज से पहले आपका सदका फितर गरीबों तक पहुंचा देंगी, उसको साल भर जमा करके नहीं रखना चाहिए, और जानबूझकर डिले नहीं करना चाहिए सदका फितर को, और ये हराम है। अगर कोई मुअख्खर करता है तो उस पर कज़ा तो लाजिम होगी, लेकिन वो अजर व सवाब खो देगा। ईद की नमाज अदा करने के बाद सदका फितर अदा करना यानी मकरूह में से आता हो जाएगा, लेकिन वो मुस्तहब और जो अफजल वक्त है, ये तकर्रुब का वक्त है, वो निकल गया। और
پھر اسی طرح یہ ہے کہ ابن عباس کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقہ فطر کو فرض قرار دیا، چنانچہ جس نے اسے نماز عید سے پہلے پہلے ادا کر دیا تو یہ ایسی زکات ہے جو قبول کر لی گئی، اور جس نے نماز کے بعد ادا کیا تو یہ صدقات میں سے صدقہ ہے ایک، اور اس کا مقصد بھی فوت ہو جائے گا، اور وہ ہے فقیر لوگوں کو خوشی کے دن مانگنے سے بے نیاز کرنا۔ صدقہ فطر کا اگر وقت نکل جائے کسی وجہ سے، مثلاً آپ سوتے رہ گئے، آپ کی پوری نیت یہ تھی کہ آپ صبح صبح اٹھ کے دے دیں گے، لیکن رات آپ جاگتے رہے تو صبح آپ کی آنکھ ہی نہیں کھلی اور نماز بھی ہو گئی، قضا ہو گیا سب کچھ، نماز بھی قضا، صدقہ بھی قضا، تو ایسی صورت میں پھر صدقہ فطر ساقط نہیں ہوگا، چونکہ یہ واجب ہے، ایک فرض ہے آپ کے اوپر، اور تو یہ مستحق لوگوں کا قرضہ ہے۔ بہرحال جس وقت آپ کی آنکھ کھلے گی یا جس وقت آپ کو موقع ملے گا آپ فوراً اس کو نکال دیں گے اپنے مال میں سے، کیونکہ یہ حقوق العباد میں سے ہے اور بندوں کا حق آپ کے مال میں نہیں رہنا چاہیے۔ پھر اسی طرح صدقہ فطر پر نائب مقرر کرنے کے بعد ادائیگی تک نائب سے یقین دہانی کروانی چاہیے کہ وہ ادا ہو گیا کہ نہیں، یعنی فقیروں کو عملاً ادا کر دیا گیا کہ نہیں، کہیں جمع جوڑ کر کے تو نہیں رکھا گیا۔ اور اسی لیے فلاحی تنظیموں کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ وقت سے پہلے کچھ اناج خرید لیں تاکہ جوں جوں لوگ پیسے دیتے جائیں ان کے حصے کا وہ غلہ نکال نکال کے فقیروں کو بانٹتے چلے جائیں یا پھر ان کے گھروں تک پہنچا دیں۔ لیکن لوگوں کے کہے بغیر فلاحی تنظیمیں خود پہلے سے صدقہ نہیں بانٹ سکتی کہ اگر کوئی آئے گا تو بس پیسے رکھ لیں گے کہ ہم تمہارا دے چکے ہیں، ایسے نہیں ہوگا۔ جیسے کہتے ہیں قرآن پڑھ کے رکھ لیا تو صدقہ نکال کے رکھ لیا نہیں ہوگا، جب کوئی کہے گا کہ میرا صدقہ نکالا جائے اور وقت پر کہے گا تو وہی دراصل صدقہ ادا ہوگا۔ اور صدقہ فطر کے جو مصارف ہیں وہ عموماً کہا جاتا ہے کہ زکوٰۃ کے مصارف میں، لیکن یہ ہے کہ ایک قول یہی ہے کہ یہ فقیروں اور مسکینوں کا حق ہے، اور ابن تیمیہ اور ابن قیم نے اسی قول کو ترجیح دی ہے کہ یہ فقیروں اور مسکینوں کو ہی دینا چاہیے، باقی سب کے لیے نہیں ہے۔ اور صدقہ فطر کے لیے نیک فقراء کو تلاش کرنا چاہیے، اگر پتہ چلے بعد میں کہ جس کو صدقہ فطر دیا گیا وہ غنی تھا تو دینے والے کو کوئی نقصان نہیں ہوگا، اس کی ادائیگی ہو جائے گی، لیکن لینے والے کو نہیں لینا چاہیے کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ وہ نہ فقیر ہے نہ مسکین ہے۔ صدقہ فطر میں ظاہر پر معاملہ کرنا ہوگا کہ جو فقیر مسکین نظر آتا ہے اپنی گفتگو سے یا لباس سے یا حالت سے، باطن کا مالک اللہ جانتا ہے کہ کون مانگ مانگ کے کتنا امیر ہو چکا ہے، یہ اللہ کو پتا ہے۔ اسی طرح صدقہ فطر مسجد میں یا خیراتی منصوبوں میں نہیں دیا جا سکتا، چیریٹی کے پروجیکٹس میں نہیں دیا جا سکتا، یہ غریبوں اور فقیروں کا ویسے ہی حق ہے۔ ایک صدقہ جو ہے وہ متعدد افراد کو، اور متعدد افراد کا صدقہ ایک شخص کو دیا جا سکتا ہے، یعنی ایک فطرانہ پانچ لوگوں میں بھی بانٹ سکتے ہیں اور پانچ فطرانے ایک شخص کو بھی دے سکتے ہیں۔ اور فقیر آدمی جب کسی سے صدقہ فطر لیتا ہے اور وہ اس کی ضرورت سے زیادہ ہو تو وہ اس میں سے اپنی طرف سے یا کسی فرد کی طرف سے بھی صدقہ فطر ادا کر سکتا ہے جس کا خرچ اس کے ذمہ ہو، ٹھیک ہے، اور جس کے صدقہ فطر ادا کرنے کا انسان ذمہ دار ہو اس کو صدقہ نہیں دیا جا سکتا، یعنی جو آپ کی زیر کفالت ہیں اور جن کا نان نفقہ آپ کے اوپر ہے آپ ان کو صدقہ فطر نہیں کھلا سکتے، جیسے ماں باپ ہیں یا حقیقی اولاد ہے ان کو نہیں دے سکتے۔ ہاں فقیر رشتہ دار وغیرہ کو صدقہ فطر دیا جا سکتا ہے، یعنی بہن بھائی ہیں یا بھانجے بھتیجے ہیں یا ان میں سے کوئی ایسا ہے، تو اس میں صدقہ بھی ہے اور صلہ بھی ہے، صلہ رحمی بھی ہے۔ صدقہ فطر اپنے علاقے والوں کو دینا چاہیے جو اسی شہر یا ملک سے تعلق رکھتے ہوں، اگر اس کا مال کہیں اور پر ہے، کسی اور ملک کے بینک میں ہے، تو وہاں سے بھی ادا کر سکتا ہے، اور اگر ضرورت ہو تو کسی اور ملک میں بھی روانہ کیا جا سکتا ہے جہاں فقراء کی تعداد زیادہ ہو، یعنی اس معاملے میں وسعت ہے۔ ہاں صدقہ فطر غیر مسلم کو نہیں دیا جا سکتا، چاہے وہ کوئی کتنا ہی قریبی سرونٹ یا ہیلپر کیوں نہ ہو۔ صدقہ فطر میں عیب دار چیز نہیں دینی چاہیے، ایسا غلہ فطرانے میں دینا جس میں کوئی عیب ہو یہ ایک غلطی ہے، بس اللہ پاک ہے اور پاک ہی کو قبول کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان کاموں کی توفیق دے جن کو وہ پسند کرتا ہے
जिनसे वो राजी होता है, और हर तरह की हम्द। वाखिर दावाना अनिल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله اكبر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد جی ابھی یہ سوال بس صحابہ تو صحابہ کا طریقہ تو یہی ہے، پھر وہی بات ہے جو افضل ہے اور